ठंडिया हो और हमारे घर में ये ना बने, ऐसा हो ही नहीं सकता। आज हम बना रहे हैं मेथी मटर मलाई, जिसके लिए एक तरफ मैंने मटर को उबाल लिया और मेथी को अच्छे से धो के पानी में संजो दिया। अब एक कढ़ाई में घी लेकर सारे खड़े मसाले, जीरा, मिर्ची, काजू, वो सबको अच्छी तरह से रोस्ट कर लिया है। मतलब उन्हें जब तक काजू ब्राउनिश हो जाता है तब तक रोस्ट कर लिया, फिर वो ठंडे हो गए तो उन्हें ग्राइंड कर लिया। अब इधर सबसे मेन स्टेप आता है, इधर हम मलाई ऐड करेंगे। मुझे मलाई ज़्यादा अच्छी लगती है तो मैंने 3 स्कूप ऐड किया है, आप 2 स्कूप भी कर सकते हो। फिर वही कढ़ाई में, घी वाली कढ़ाई में हम मेथी को ब्राउनिश मेथी को भूनेंगे, और जब वो अच्छे से भुन जाए तब मटर और वो हमारी बनाई हुई पेस्ट ऐड करेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करके फिर हम नमक ऐड करेंगे और गरम मसाला ऐड करेंगे, और फिर वापस उसे गरम होने देंगे, और लास्ट में एक और बार मलाई डालेंगे तो तैयार है।